अरे बाप रे बाप। मैंने कल ही नई गाड़ी खरीदी और उसे एक चोर ने चुरा लिया और वह यहीं से भाग रहा है। लेकिन जो गाड़ी चोरी की है, आज उसका गाड़ी का पापड़ बनेगा। मुझे तो लगता है यही गाड़ी चोरी का होगा। लेकिन इसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। हम सभी फौजी दिन रात एक करके दुश्मनों से लड़कर अपनी जान को खतरे में डालकर तुम्हारी और इस देश की रक्षा करते हैं। बेटा, हम फौजियों के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और बेटा, जाते जाते कमेंट में जय हिंद लिखते जाना, ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम आगे भी ऐसे ही तुम्हारी रक्षा करते रहें। दैया रे दैया, इसका तो पापड़ ही बन गया।